जी अस्सलाम वालेकुम सर। ये फ्लैंज जो है ना वेल्ड हो रहा है बैरंग का सैद के लिए। सही है। ये हमारे साकिब साहब है, शारजा में रहते हैं। ये वर्कशॉप शारजा में है, बहुत अच्छे वेल्डर है। और इनके साथ है ये जूनियर इनके जो है वेल्डर मैन है। सही है। आपका नाम क्या है सर? मिज़ान। मिज़ान साहब। सही। तो चेक करें। ठीक होगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नदीम अहमद 295। ओके जी। ये देखें ये